الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون صدق الله العظيم وصدق وبلغ رسوله الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين آئیے کچھ بھی کہنے اور سننے سے بیشتر انتہائی ادب و احترام کے ساتھ ہم سب کے آقا و مولا مدنی دولہا تاجدار عرب و عجم صاحب لطف و کرم باعث فخر آدم و بنی آدم جناب احمد مجتبی محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ انتہائی ادب و احترام کے ساتھ درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں بڑے اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وعلی آل سیدنا محمد معزز سامعین کرام اس سے پہلے کہ گفت و شنید کا سلسلہ شروع ہو بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ صبح طبیعت میں تھوڑی علالت محسوس ہو رہی تھی امید یہ تھی کہ رات ہوتے ہوتے طبیعت میں آرام ہو جائے گا لیکن اس کا برعکس ہوا کہ طبیعت میں مزید علالت کا اضافہ ہوا لیکن چونکہ وعدہ تھا اور جو ہمارے احباب ہیں انہوں نے مدعو کیا تھا اور ظاہر سی بات ہے جب انسان وعدہ کرتا ہے تو وعدہ نبھانا یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے تو یہ مد نظر رکھتے ہوئے آپ کی بارگاہ میں حاضر ہوا ہوں کوشش یہ ہے کہ بڑے مختصر انداز میں آپ کے سامنے چند باتیں پیش کروں گا اور اس کے بعد آپ سے رخصت لوں گا کہ یہ جو محفل ہے حقیقت میں اس کا انعقاد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں مدح کرنے کے لیے کیا گیا ہے لیکن اس میں ایک شرط یہ ہے کہ وہ نثر کی صورت میں نہیں ہے بلکہ نظم کی صورت میں تو مجھے امید ہے کہ زیادہ تر آپ لوگ جو آئے ہیں وہ لوگ یہاں نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سننے کی نیت سے آئے ہیں تو اس لیے میں زیادہ وقت آپ کے سامنے نہیں لوں گا بس مختصر انداز میں تھوڑے سے وقت میں اپنی گفتگو کو مکمل کر کے آپ سے رخصت چاہوں آئیے ایک مرتبہ اور بارگاہ رسالت میں آپ کے درود و سلام کا نذرانہ عقیدت پیش کریں پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ وسلم بارک علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد صلی اللہ علیہ وسلم محفل میلاد کا جو انعقاد ہوتا ہے ہم سب جانتے ہیں اس کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ ہم اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کا کثرت سے ذکر کرتے ہیں اور میلاد کے اگر اصطلاحی معنی میں ہم جائیں تو ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ مولد کے موقع پر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش کے تعلق سے جو واقعات پیش آئے اس کو علماء زیادہ ترجیح دیتے ہیں لہذا میں کوشش کروں گا کہ اللہ کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی پیدائش سے پہلے جو واقعات رونما ہوئے اور آپ کی پیدائش تک جو واقعات پیش آئے ان میں سے تین واقعوں کو آپ کے گوشت گزار کروں گا یہ تین واقعات ایسے ہیں کہ علماء کا اس میں اختلاف نہیں بہت سارے ایسے واقعات ہوتے ہیں بہت ساری ایسی حکایتیں ہیں کہ علماء کا اس میں اختلاف ہوتا ہے کہ یہ صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے یا صحیح سند کے ساتھ ثابت نہیں لیکن یہ جو تین واقعات میں آپ کے سامنے پیش کروں گا تاریخ کی روشنی میں اور سند کی روشنی میں علماء اس پر متفق ہے کہ یہ صحیح ہے جب کوئی نبی
खारिकुल आदा, यानी कोई ऐसा काम जो उमूमन हमारे मुआशरे में नहीं होता, अगर उसके दस्ते मुकद्दस से वो सरजद हो जाए तो ऐसी सूरत में उसको मौजजा कहा जाता है। लेकिन उलमा ने इसकी तकसीम की और कहा कि ऐलान नबूवत के बाद जो मौजजात पेश आते हैं, जो खारिकुल आदा उमूर पेश आते हैं, उसको मौजजा कहा जाता है। लेकिन अगर ऐलान नबूवत से पहले कुछ ऐसे वाकयात पेश हो जो मौजजे की ही शक्ल में हो, तो उलमा इस्तिलाह में उसे इरहास कहते हैं। तो ये फर्क आप मलहूज रखें कि जब नबी की ऐलान नबूवत के बाद कोई खारिकुल आदा वाकया पेश आ जाए तो उसको मौजजा कहते हैं, और ऐलान नबूवत से पहले अगर कोई मौजजा पेश आ जाए तो उसको इरहास कहते हैं। ये जो तीन वाकया है इसको भी उलमा ने इरहास में शुमार किया है। इसमें जो सबसे पहला वाकया है वो वाकया है जमजम के कुएं को दोबारा से खोदने। आपको पता है और ये वाकया मशहूर है, हम सब जानते हैं कि सैयदा हाजर सलामुल्लाही अलैहा जब अपने बेटे को प्यासा देखती हैं तो आप सफा और मरवा की पहाड़ियों में गर्दिश करती हैं और पानी की तलाश में इधर उधर जाती हैं। इस दौरान अल्लाह तबारक व तआला ने एक मौजजा वहां पेश आया, वो ये कि सैयदना इस्माइल अलैहिस्सलाम के लिए एक चश्मा फूटा, जिस चश्मे का नाम बाद में चलकर उसके पानी जो उससे पानी निकला उसका नाम आगे चलकर जमजम कहलाया। लेकिन आप सब जानते हैं कि सैयदना इब्राहिम, सैयदना इस्माइल और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरमियान एक बहुत बड़े जमाने का फासला है, तो जाहिर सी बात है इसमें बहुत से हादसात पेश आएंगे, बहुत से वाकयात पेश आएंगे। तो उसमें क्या हुआ कि जो जमजम का कुआं था या जमजम का चश्मा था ये मुंदसिर हो गया। तो एक जमाने तक जो कुरैश के लोग थे वो जमजम से इस्तिफादा नहीं कर पाए, क्योंकि जमजम का जो कुआं या चश्मा था वो अब मिट चुका था, उसकी कोई अलामत नजर नहीं आ रही। चुनांचे अल्लामा इब्ने कसीर ने अलबिदाया व निहाया में और दूसरे उलमा ने, मुअर्रखीन ने अपनी तारीख की किताबों में इस वाकये के ताल्लुक से कलम उठाया और ये वाकया कलम बंद किया। और वो वाकया क्या था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो दादा थे अब्दुल मुत्तलिब, वो एक ख्वाब देख गए। इससे पहले कि मैं उनके ताल्लुक से आगे बात करूं, मैं जरूरी समझता हूं कि आप जान लें कि ये अब्दुल मुत्तलिब कौन है। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 21 पुश्तें ऐसी हैं कि उलमा का उसमें इत्तेफाक है कि ये सारी की सारी पुश्तें बिल्कुल सही सनद के साथ साबित हैं, और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये जो आबा अजदाद हैं इनमें किसी भी आबा अजदाद में इख्तिलाफ नहीं। चुनांचे उलमा जो नसब शरीफ बयान करते हैं तो आप कहते हैं कि वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है बिन अब्दिल्ला बिन अब्दुल मुत्तलिब बिन हाशिम बिन अब्द मनाफ बिन कुसई बिन किलाब बिन मुर्रा बिन काब बिन लुअई बिन गालिब बिन फहर बिन मालिक बिन नदर बिन किनाना बिन खुजैमा, और इसके अलावा आगे चलते हुए अदनान तक अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नसब मुबारक बयान किया जाता है। उमूमन जो उलमा हुजूर का नसब बयान करते हैं वो अब्दुल्ला से लेकर अदनान तक नसब बयान करते हैं। उसकी वजह यह है कि हजरत अब्दुल्ला से लेकर अदनान तक ये सारा के सारा सिलसिला नसब बिल्कुल सही सनद के साथ साबित है और इसमें उलमा का कोई इख्तलाफ नहीं। इसीलिए हम कहते हैं नबीउल अदनान, क्योंकि आपके जद्दे आला का नाम अदनान था। फिर आगे चलकर मुदर उनकी औलाद में आते हैं और उसमें मुदर के जो वालिद हैं उनकी औलादे फिर आगे जाकर उनकी फरें निकलती हैं, तो एक बनु मुदर कहलाए और एक बनु रबीअ कहलाए।
तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बनु मुदर में पैदा हुए, फिर आगे चलकर आप हाशिम की औलाद में पैदा हुए, और हाशिम की औलाद में जो अब्दुल मुत्तलिब थे आप उनकी नस्ल से हजरत अब्दुल्ला के औलाद में से आप शुमार हुए, हजरत अब्दुल्ला की औलाद आप हुए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। यहां जो काबिले गौर बात जो मैं जिस पर तवज्जो दिलाना चाहता हूं वो ये कि जो अब्दुल मुत्तलिब थे इनके वालिद का नाम हाशिम था, और आपकी शादी जिससे हुई उनका नाम सलमा बिन्त अम्र था, जो कि बनी नजार से ताल्लुक था। ये बनी नजार कौन थे? ये लोग आगे चलकर कबीला खजरज से मिल जाते हैं। ये बड़ी अहम बातें मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं, थोड़ा अगर तवज्जो मरकूज रखेंगे तो बहुत सारी जानकारी हासिल हो जाएगी इंशाअल्लाह। तो ये जो बनु नदी ये जो बनु नजार थे ये आगे चलकर खजरज से मिल जाते हैं, और आप जानते हैं कि मदीने में दो बड़ा कबीला था, एक औस और एक खजरज, जिनका एक जमाने तक जिनकी जंगें चला करती थी, लेकिन अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनके दरमियान जाने का ये असर हुआ कि जो एक जमाने तक उनके दरमियान जंगे और जिदाल चला करती थी, महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वहां पहुंचते हैं और ये कहते हैं कि आज से तुम लोग आपस में भाई भाई हो, तो वो अदावत जो एक जमाने से चली आ रही थी वो एक पल में खत्म हो जाती है। चुनांचे जो औस और खजरज के लोग आपस में एक दूसरे का गला काटने के चक्कर में रहा करते थे, आज उनका हाल ये हो गया, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनके बीच में जाने का ये मामला पेश आया कि ये लोग कल जो एक दूसरे की गर्दन काटने के लिए जो है तैयार रहा करते थे, आज वो अपनी गर्दनें कटाने के लिए तैयार हैं। मुझे आप तारीख बशर में, तारीख इंसानी में आप इसकी नजीर नहीं दिखा सकते कि एक जमाने तक दो कबीलों में जंगें चल रही हों और एक शख्सियत वहां पहुंचे और ये कहे कि हमने आज से तुम में उखुवत पैदा कर दी है, और वो सारी जंगें खत्म और छोड़कर वो लोग आपस में भाईचारे के इख्तियार किए। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गोया कि एक मौजजा था कि एक पुरानी जंग जो सदियों से चली आ रही थी मेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उनके बीच जाते ही वो जंग मोहब्बत में बदल गई। यही वो लोग थे औस और खजरज कि जिनको आगे चलकर अल्लाह तबारक व तआला ने अंसार का खिताब दिया, यही लोग बाद में अंसारी कहलाए। और वो अंसार क्यों कहलाए? उसकी बुनियादी वजह यह है कि ये जो खानदान था औस और खजरज, जब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से हिजरत करके मदीना तशरीफ ले गए, तो उस वक्त हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुसरत के लिए यही दो कबीले सामने आए और कहा, या रसूल अल्लाह हम आप पर ईमान लाते हैं और आपके लिए हर वक्त अपनी जान कुर्बान करने के लिए। चुनांचे एक वाकया मैं आपके गोश गुजार करना चाहता हूं। इमाम मुस्लिम ने अपनी सही के अंदर यह वाकया नकल किया है, ये जंगे बद्र के ताल्लुक से ये वाकया नकल किया है कि जब कुफारे कुरैश ने ये इरादा किया कि हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अस्हाब को जो मक्का से हिजरत करके मदीना जा चुके हैं हम उनको अब कत्ल कर दें, और उनके जंग के लिए वो लोग मक्का से बाहर निकलते हैं, तब इस मकाम पर अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये इरादा किया कि आप मदीना से निकल कर बाहर जाकर उन लोगों से जंग करें। इसको बहुत गौर से सुनिए, अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना तशरीफ ले गए थे तो वहां की कौमों में और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके मुहाजिरीन के दरमियान एक मुआहदा हुआ। वो मुआहदा क्या हुआ कि मदीना की सरजमीन पर अगर कोई हमला करता है तो इसके अंदर रहकर हम अहले मदीना चाहे वो मुहाजिर हो या अंसार हो हम मिलकर अपना दिफा करेंगे और मदीने का दिफा करेंगे। लेकिन यहां बात कुछ और थी, यहां बात यह थी कि अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीने में रहकर दिफा नहीं करना चाह रहे थे बल्कि मदीने से बाहर निकलना चाह रहे थे। इसकी मिसाल आप यूं समझिए कि अगर एक माहौल ऐसा पैदा हो जाए यहां पर कि कोई यहां पर हमला करने के लिए आ जाए और हमारा आपस में मुआहदा हो जाए कि हम मस्जिद के दायरे में रहकर आपस में एक दूसरे का दिफा करेंगे, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि मस्जिद के बाहर भी जाके हम एक दूसरे का दिफा करेंगे। ये हिकमत थी और मैं चाहता हूं कि आप लोग इस पर तवज्जो दें।
तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मीटिंग का इनेकाद किया, एक जलसा मुनाकिद हुआ जिसमें मुहाजिरीन और अंसार ये सारे के सारे लोग जमा हुए। उसमें सैयदना अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु, सैयदना उमर और बड़े बड़े अजिल्ला सहाबा किराम खड़े हुए और कहा, या रसूल अल्लाह आप हुक्म दीजिए, जहां आप कहेंगे कफन बांध के हम वहां पहुंच जाएंगे। ये मुहाजिरीन, लेकिन जितने लोगों ने ये बात कही थी अब तक वो सब के सब कौन थे? मुहाजिरीन थे, जो हिजरत करके मक्का से मदीना तशरीफ लाए। ये सारे सहाबा मुहाजिरीन थे, कोई मदीने का नहीं था। लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अभी खामोश हैं। ये देखते हुए अंसारी सहाबा किराम उन्होंने हुजूर की तरफ तवज्जो की और देखा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खामोश हैं। तो उस वक्त जो अंसार के सरदार थे जिनका नाम साद बिन उबादा रदियल्लाहु ताला, बड़े पाए के बुजुर्ग, यानी ईमान लाने से पहले भी आपकी क़ियादत की दाद दी जाती और ईमान लाने के बाद भी आपकी क़ियादत की दाद दी जाती। तो साद बिन उबादा जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस कैफियत को देखते हैं तो वो आपसे कहते हैं, लअल्लका तुरीदुना या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शायद आप हमें चाहते हैं कि हम कुछ कहें। बहुत गौर से सुनिएगा। तो साद बिन उबादा फरमाते हैं, लअल्लका तुरीदुना या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के रसूल, मुहाजिरीन सहाबा ने आपसे जो बातें कही आप खामोश रहे, शायद आप ये चाहते हैं कि अंसारियों में से कोई खड़ा होकर ये बात कहे। अब उसके बाद जो बात साद बिन उबादा रजी अल्लाह ताला अन्हु ने कही है, खुदा की कसम अगर सोने के पानी से भी उसे लिख दिया जाए तो हक अदा ना। वो क्या कहते हैं? कहते हैं, या रसूल अल्लाह, वल्लजी नफ्सी बियदिही لو امرتنا ان نخيضها البحر لاخذناها। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप अगर हमें ये हुक्म दें कि हम अपने घोड़ों के साथ अपने ऊंटनियों के साथ समुंदर में भी कूद जाएं, तो उस जात की कसम जिसके कब्जे कुदरत में साद बिन उबादा की जान है, हम अंसार अपने घोड़े और ऊंट लेकर समुंदर में भी कूद जाएंगे और जर्रा बराबर भी तरद्दुद नहीं करेंगे। ये मिजाज सहाबा किराम ने दिया, अंसारी सहाबा किराम, ये मिजाज था। कहा, या रसूल अल्लाह हम कूद जाएंगे। क्यों कूद जाएंगे? क्योंकि हम तो बाजार मुस्तफा में बिक चुके हैं, बाजार मुस्तफा में बिक चुके हैं। आप अंदाजा कीजिए कि अगर आप कोई चीज खरीद लेते हैं तो आपका उस पर इख्तियार हो जाता है। अब आपको इख्तियार है उस दुकान से उठाएं वो चीज और जहां चाहे ले चले जाए। तो गोया के सबाने हाल से उन्होंने ये बात कही कि या रसूल अल्लाह हम तो आपके बाजार में बिक चुके हैं, अब जहां आप कहेंगे हम सर पे कफन बांध के आपके साथ चल चले, जहां कहेंगे अल्लाह में जिहाद बुलंद कर दे। इसका नतीजा क्या हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत खुश हुए। और नतीजा ये हुआ मेरे अजीज और दोस्तों, तारीख ने देखा कि वो अंसार के जो औस और खजरत जिसमें जंगे हुआ करती थी, नतीजा ये हुआ कि वो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के महबूबों में शुमार हो गए। और आपने उनकी अजमत, आपने उनके फजाइल में हदीसें बयान की, आपको ताज्जुब होगा। अक्सर हम सादात के ताल्लुक से हदीसें सुनते हैं, आओ अंसार के ताल्लुक से भी आपको कुछ हदीसें बताता हूँ। ये सही हदीस है, इमाम बुखारी ने इसको नकल किया है। अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार से इतना खुश हुए कि आपने फरमाया, आयतुल ईमानी हुब्बुल अंसार व आयतुन निफाकी बुग्दुल अंसार। ईमान की अलामत अंसारियों से मोहब्बत करना है और अंसारियों से बुग्ज रखना ये निफाक की अलामत। बताइए कि अंसारियों से मोहब्बत करना ये ईमान का एक जुज बन गया कि इंसान अपने आप को मुसलमान कहता है तो उसके लिए लाजिम है कि वो अंसारियों से मोहब्बत करे। और इतना ही नहीं, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अंसारियों के लिए हाथ बुलंद किए और कहा, अल्लाहुम्मग़फिर लिल अंसार, ऐ अल्लाह अंसारियों की मग़फिरत फरमा, वली अबना इल अंसार, और ऐ अल्लाह अंसारियों की औलादों की मग़फिरत फरमा, वह अबना इल अंसार, और अंसारियों की औलादों की मग़फिरत फरमा। दूसरी रिवायतों में जरारी का लफ्ज आता है, चुनांचे उलमा ने यहाँ कलाम किया, खास तौर से अल्लामा कुर्तुबी इसके ताल्लुक से लिखते हैं कि चूंकि जरारी का लफ्ज इस्तेमाल हुआ तो इसका मतलब यह है कि क़यामत तक आने वाले जो अंसारी खानदान के लोग होंगे अगर आबाओ अजदाद के तरीके पर रहे तो इंशाअल्लाह अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये दुआ क़यामत तक आने वाली अंसारी नस्लों में ये दुआ लाइक हो जाएगी और उनको भी ये दुआ लाएगी।
گویا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے بھی مغفرت کی دعا کر دی. انصاریوں کا یہ مقام, یہ مقام انصاریوں کا یہ کیسے ملا؟ یہ جانساری سے ملا, یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جانساری سے ملا. اپنی جان قربان کرنے کے لیے ہمیشہ وہ تیار رہا. میرے عزیز اور دوستو, اسی طرح انصاریوں میں الگ الگ فرعیں نکلیں. کوئی بھی خاندان جب بڑا ہوتا ہے تو اس کی الگ الگ شاخیں نکلتی ہیں. تو اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, خیر دوار الانصار بنو النجار. اب یہاں میں اس کی طرف توجہ دلانا چاہتا ہوں. اللہ کے پیارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انصاری گھرانوں میں جو سب سے بہتر گھرانہ ہے وہ بنو نجار کا گھرانہ ہے. وہ بنو نجار کا گھرانہ ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے, آپ لوگ ادھر دیکھیں, لوگوں کو آنے دیں, جانے دیں, جگہ کی قلت ہے. آپ لوگوں سے گزارش ہے تھوڑا تھوڑا آگے آ جائے تاکہ پیچھے آنے والے وہ بیٹھتے جائیں, ان کو جگہ ملتی جائے. آگے آ جائے. تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ انصاریوں میں جو الگ الگ فرعیں اور الگ الگ گھرانے ہیں اس میں جو سب سے بہتر گھرانہ ہے وہ بنو نجار کا گھرانہ ہے. اور اسی بنو نجار میں بعد میں سیدنا ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ جب وہ پیدا ہوئے تو اصل میں آپ کا نسب مبارک جا کر بنو نجار میں پہنچ جاتا ہے. اور یہ کون ہے؟ وہ میزبان رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ جب آپ مکہ سے تشریف لے جا کر مدینہ پہنچے تو جس کے گھر میں آپ ٹھہرے تھے وہ گھر کسی اور کا نہیں, حضرت ابو ایوب انصاری. اور حضرت ابو ایوب انصاری, آپ ان کے کردار کو دیکھیں, آپ کا جو مقام تھا, جو آپ کا مکان تھا, جو گھر تھا, وہ دو تلے کا تھا. ہمارے یہاں الگ الگ فلور ہوتے ہیں نا, تو آپ کے دو فلور تھے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب آ کر ٹھہرے تو وہ نیچے کے فلور میں وہ ٹھہرے, اور حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالی عنہ اور آپ کی جو بیوی تھی وہ اوپر رہا کرتی تھی. لیکن کچھ عرصہ گزرا نہیں کہ آپ کو یہ تکلیف ہونے لگی اور آپ نے سوچا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نیچے رہیں اور ابو ایوب انصاری اوپر رہے, اور کہا, یا رسول اللہ, ہم یہ گوارا نہیں کر سکتے کہ اللہ کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے گھر کے نچلے تلے میں رہے اور ابو ایوب انصاری اوپر رہے, لہذا آپ سے گزارش یہ ہے کہ آپ اوپر تشریف لے جائیں. حضرت ابو ایوب انصاری, یہ کردار, ان کا نسب کہاں پہنچا؟ بنو النجار میں. اور اسی بنو النجار کی ایک بیٹی, ایک پاک دامنہ, ایک پارسا جس کا نام سلمہ بنت عمر تھا, ان سے ہاشم نے نکاح کر. اسی لیے آپ دیکھتے ہیں کہ جو انصار تھے اس زمانے میں وہ یہ کہتے تھے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا جو گھرانہ تھا اصل میں اس گھرانے کے ہم لوگ مامو کہلاتے ہیں. کیوں مامو کہلاتے ہیں؟ کیونکہ ہاشم نے بنو النجار کی ایک بیٹی سے شادی کی اور یہ بنو النجار آگے چل کے انصاری خاندان میں تعلق رکھتے ہیں, تو ان کو اخوال کہتے ہیں. ان سے جب شادی ہوئی تو ان کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوا, اس بیٹے کا نام شیبہ رکھا. کچھ علماء اس کا وجہ تسمیہ بیان کرتے ہیں کہ جب یہ بیٹا پیدا ہوا تو اس کے بالوں میں سفیدی پائی جا رہی تھی, اس کے بالوں میں کچھ بال سفید تھے. تو علماء نے کہا کہ یہ اس بات کی دلیل تھی کہ یہ جو بچہ پیدا ہوا ہے اس کی جو ہے عمر, یہ لمبی عمر. اس بنا پر ان کو شیبہ کہا گیا کیونکہ سفید بال بڑھاپے کی علامت ہوتی ہے, اور شیب کا معنی عربی میں بڑھاپے کے ہوتا ہے, بوڑھے کے ہوتا ہے. تو اس کا نام کیا رکھا؟ شیبہ. اور چونکہ آپ کا نانی حال یہ مدینہ میں تھا, بنو نجار میں تھا, تو آپ اکثر وہاں رہا کرتے تھے اور جایا کرتے تھے. ہوا یہ کہ آپ اپنے نانی کے یہاں تھے مدینہ میں, اور یہاں خبر ہوئی کہ مکہ میں ہاشم کا انتقال ہو گیا. کس کا انتقال ہو گیا ہے؟ ہاشم کا. تو ہاشم کے ایک بھائی تھے, ان کا نام تھا مطلب. یہ واقعات اپنے ذہن میں رکھیں گے تو انشاءاللہ حضور کے نسب کو سمجھنے میں بڑی آسانی ہے. تو ان کا نام کیا تھا؟ مطلب. تو انہوں نے دیکھا کہ ہاشم کی جو اولاد, جو شیبہ ہیں, وہ مدینہ میں ہیں, ہمیں چاہیے کہ ان کو ان کے چاچاؤں کے گھر میں لایا جائے, اور مدینہ سے جو اپنے ماموں کے یہاں ہیں ان کو اب کہاں لایا جائے؟ مکہ میں اپنے چاچاؤں کے یہاں. تو مطلب نکلے مدینہ کی طرف اور اس بچے کو لے کر مکہ آئے.
शैबा के ताल्लुक से बाज़ उलमा ने लिखा कि आपके चेहरे में थोड़ा आपका चेहरा सावला हुआ करता। तो पहले के दौर में लोग जो काम किया करते थे, आप जानते हैं कि जो लोग धूप में काम करते हैं तो उनका रंग थोड़ा सावला हो जाता है। तो जब यह सावलापन देखा तो मक्के के लोगों ने क्या किया, उन्होंने ये कहना शुरू कर दिया कि ये मुत्तलिब का गुलाम है, गोया के अब्दुल मुत्तलिब है। क्या है? अब्दुल मुत्तलिब। असल में उनका नाम क्या था? शैबा। लेकिन लोगों ने उनको अब्दुल मुत्तलिब कहना शुरू किया और इस तौर पर उनका नाम मशहूर हो गया अब्दुल मुत्तलिब। और लेकिन बाद में लोगों ने यह जान लिया कि असल में ये गुलाम नहीं है बल्कि ये तो सरदारों में से हैं, जो हाशिम इस घराने के सरदार थे ये उनके बेटे हैं। नतीजा ये हुआ कि जब आप बड़े हुए तो वही नाम तो अब्दुल मुत्तलिब रहा लेकिन आपको वहां कुरैश की सियादत मिल गई और वहां की सरदारी मिल गई। अब ये वाकया आपके जहन में आ गया। अब हम उस किस्से की तरफ चलते हैं जिसका मैं जिक्र करने वाला हूं और वो क्या था? जमजम का कुआं दोबारा से खोदना। अब इस वाकये को बहुत से उलमा ने नकल किया है। अब्दुल मुत्तलिब फरमाते हैं अना लनाइमुन फिल हिजरी। वो फरमाते हैं कि काबा के बगल में जो हिजरी इस्माइल है जिसको हतीम काबा भी कहते हैं, मैं उसमें सोया हुआ था। फअतानी आतिन, तो एक शख्स ख्वाब में आया और उसने मुझसे कहा इहफिर तैबा, और एक रिवायत में इहफिर तीबा, कि ए अब्दुल मुत्तलिब तीबा खोदो। आपने जब ये सुना तो आपने कहा मत मा तीबा, ये तीबा क्या है? तो कहते हैं फज़हब अन्नी, ये सुनकर उसने मुझे जवाब नहीं दिया और मुझसे वो चला गया। कहते हैं फिर मैं अगला दिन हुआ, मैं अपना उठा और अपने काम में लग गया। उसके बाद जब दूसरा दिन हुआ तो मैं दोबारा उसी मकाम पर जाकर सो गया। फिर एक शख्स आया और उसने मुझसे कहा इहफिर बर्रा, कह अब्दुल मुत्तलिब बर्रा खोदो। इन्होंने फिर पूछा मा बर्रा, बर्रा क्या चीज है? कहते हैं फिर उसने कोई जवाब नहीं दिया और वो चला गया। फिर मैं भी उठ गया और मैंने अपना दिन गुजारा और रात में फिर दोबारा मैं तीसरे दिन जाकर वहां सो गया। कहते हैं तीसरे दिन फिर आया और उसने कहा इहफिर अलमदनूना, कह अब्दुल मुत्तलिब मदनूना खोदो। फिर वही सवाल किया वह मल मदनूना, मदनूना क्या चीज है? कहा फिर जवाब नहीं दिया और फिर लौट के चला गया। चौथा दिन आपने काम किया और चौथे दिन रात में दोबारा आप जाकर उसी मकाम पर सो गए, यानी हतीमे काबा में। कहते हैं चौथे दिन जब वो शख्स आया ख्वाब में तो उसने मुझसे कहा इहफिर जमजम, कहे अब्दुल मुत्तलिब जमजम खोदो। ये सुनकर आपने फिर दोबारा सवाल किया वमा जमजम, जमजम क्या चीज है? तो अब वापस ना जाते हुए उसने जमजम की तफसील बयान करनी शुरू कर दी। उसने कहा इन्नहा ला तंजिफ अबदन, कि ये एक ऐसा कुआं है, एक ऐसा पानी होगा, ऐसा कुआं होगा जो कभी भी इसका पानी नहीं सूखेगा। व तस्किल हजीज अल आवम, और आने वाले वक्त में एक कसीर तादाद हुज्जाज की जो आएगी वो उनको सैराब करता रहेगा। ये वाकया बयान है, किताबों में मौजूद है जो मैं आपके सामने बयान कर रहा हूं। तो एक कसीर तादाद जो हुज्जाज की होगी उनको क्या करेगा? सैराब करेगा। कहते हैं ये मैंने सुना और उसके बाद जब ये सारी तफसील बयान कर दी उसके बाद अब उस मकाम की तरफ उसने इशारा किया। उसने कहा वहिया बैन अल फर्स वद्दम, कि ये कुआं किसके दरमियान है? कहते हैं खून और खाने का जो बचा हुआ हिस्सा है उसके दरमियान होगा। आगे क्या कहा कि एक कौवा जो होता है अल गुराबुल आसम का लफ्ज है, उसमें एक कौवा होगा कि जिसके पर पर, जिसके दोनों परों में से एक पर पर सफेदी होगी। कहते हैं वो जहां चुगेगा उस मकाम पर होगा और उसी मकाम पर एक और चीज होगी वो है इंदा करियतिन नमल, कि वहां चूटियों ने अपना एक गांव बना लिया होगा। आप लोग जानते हैं कि चूटियों के अंदर एक निजाम पाया जाता है, वो कुछ भी करते हैं तो एक निजाम के तहत करते हैं, तो वो अपना घर बनाते हैं, मिट्टियों में अपना घर बनाते हैं। तो कहते हैं वहां चूटियों का एक घर होगा और वहां
एक ऐसा कौवा आकर वहां चुगेगा कि जिसके दोनों परों में से कोई एक पर में थोड़ी सफेदी होगी और खून और बचे हुए खाने के बीच में होगा। अब ये सुनकर आप तलाश में निकले तो एक जगह देखा कि कुछ लोग एक गाय को जबह कर रहे हैं और वो गाय फौरन उठी, जब जबह किया, बसा औकात हम यहां भी जबह करते हैं तो गाय उठ के भागने लगती है, तो कहते हैं वो उठ के भागने लगी और एकदम से जब वो गिरी तो उसके बाद इन्होंने उसे जबह करके उसका पेट काटा तो वहां से खून निकला और उसके पेट में जो हमारे यहाँ पचौनी का लफ्ज इस्तेमाल होता है उसका खाना बाहर आ गया। तो उन्होंने देखा कि खून भी है और बचा हुआ खाना भी है। फिर देखा कि एक कौवा उड़ता हुआ आया और वहां पर वो चुगने लगा और वहीं पर उन्होंने देखा कि एक चूटियों का एक झुंड वहां पर अपना घर बनाए हुए है। तो आप समझ गए कि ये वही मकाम है जिसकी निशानदही मुझे ख्वाब में की। चुनांचे आपने खोदना शुरू किया। कुरैश के जो दूसरे लोग थे कोई मदद नहीं कर रहा था, बल्कि गोया के वो समझ रहे थे कि शायद अब्दुल मुत्तलिब पागल तो नहीं हो गए, ये क्या कर रहे हैं। तो आपने खोदना शुरू कर दिया, खोदते खोदते वहां से पानी निकला। अब जाहिर सी बात है जब कोई नतीजे पर इंसान पहुंचता है तो बड़े बड़े लोग आके दावा अपना ठोकने लगे, ऐसा होता है ना। तो अब कुरैश के दूसरे लोगों ने आकर अपना दावा करना शुरू किया कि ये कोई तुम्हारी चीज नहीं है, ये तो हमारे आबा अजदाद में है, ये हज़रत इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम के जमाने से ये चीज हमें हमारे बीच आई थी, तो इसमें सिर्फ आपका हक नहीं है, इसमें हमारा भी हक है। ये सुना तो हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने कहा कि देखिए अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इसकी निशानदही कराई है, लिहाजा ये इस बात की दलील है कि इसका सारा साजो सामान, जो भी तैयारी होगी, जो भी देख रेख होगी, ये मेरे जिम्मे है। अब इन लोगों के दरमियान इख्तलाफ हो गया तो आपने कहा कि ठीक है, किसी ऐसे इंसान को आप इख्तियार कर लीजिए जो हमारे दरमियान हाकिम बन जाए, हमारे दरमियान हाकिम बन जाए। तो इन लोगों ने कहा ऐसा है कि मुल्क शाम में एक काहिना है, उसके पास चलते हैं, वो हमारा फैसला कर देगी कि ये इसमें सिर्फ और सिर्फ आपका हक होगा या हम सबका हक। चुनांचे इन्होंने कहा ठीक है चलिए हम सब चलते हैं। तो ये लोग वहां शाम की जानिब रवाना, जब शाम की जानिब रवाना हुए, अब अल्लाह का करना ये हुआ कि आप देखें कि रास्ते में जो दूसरे लोग थे अब्दुल मुत्तलिब के अलावा, वो सब के सब इतना थक गए कि वो लोग ये कहने पर आमादा हो गए कि अब हम यहां पर अपनी कब्रें खोद रहे हैं और यहीं अब आराम करेंगे, अब हमारी मौत यहां आने वाली है। तो आपने कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है और ये तुम्हारे लिए आर है, तुम कुरैश हो और कुरैश ताकत में दुनिया में एक आला मिसाल रखते हैं, लोग क्या कहेंगे कि ये लोग एक सफर में गए और अपनी कब्रें खोद कर खुद उसमें जो है दफन हो गए। कहा कम से कम चलते रहो, अगर मर भी जाएंगे तो कम से कम किसी बहादुर की तरह। कहा ठीक है। जो ही आपने अपनी ऊटनी उठाई तो वहां मौरखीन फरमाते हैं कि वहां उसी ऊटनी के उठते ही वहां एक चश्मा जारी हो गया। तो ये देखकर कुरैश वालों ने ये समझ लिया कि ये अल्लाह की जानिब से इनको ये इनायत हुआ है, लिहाजा उन्होंने कहा कि अब हमें किसी काहिना ओइना के पास नहीं जाना, अल्लाह ने आपको चुन लिया है, लिहाजा अब इसकी सारी जिम्मेदारी आपके लिए होगी। चुनांचे तब से जो जमजम जो खोदा अब्दुल मुत्तलिब ने, उसकी सारी जो है सियादत और उसका सारा एहतमाम अब्दुल मुत्तलिब के जिम्मे में आ गया। लेकिन जब उन्होंने ये देखा तो उस वक्त आपको ये भी जान लेना चाहिए कि उस वक्त अभी हजरत अब्दुल्ला पैदा नहीं हुए, उस वक्त सिर्फ एक बेटे थे उन्हें, उनका नाम था हारिस। क्या नाम था? हारिस। तो उन्होंने सोचा कि अगर मेरी सियादत मिल भी जाए और मैं सारा एहतमाम कर भी दूं तो मेरी नस्लें आगे कैसे बढ़ेंगी, क्योंकि मेरा तो एक लौता ही बेटा है और उसके बारे में भी मैं नहीं जानता कि आगे उसकी नस्ल आगे बढ़ेगी या नहीं बढ़ेगी। तो आपने वहां नजर की, बाज़ उलमा ने इस रिवायत को ज़ईफ़ करार दिया है, लेकिन तारीख वाले उलमा उमूमन ज़ईफ़ रिवायतों को भी नकल करते। तो आपने एक नजर मानी, वो नजर क्या थी कि अगर अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे 10 बेटे नवाज दिए तो एक बेटा जिस तरह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने इस्माइल अलैहिस्सलाम की नजर पेश की थी अल्लाह के हुक्म से, वैसे ही मैं अपने उन 10 बेटों में से एक बेटे को अल्लाह की नजर कर दूंगा। अब अल्लाह तबारक व तआला ने उनके मुकद्दर में 10 बेटे लिख दिए इस तौर पर कि आपके 10 बेटे पैदा हो गए। और फिर उसके बाद कुरा अंदाजी हुई। अब इत्तेफाक देखिए कि उस कुरा अंदाजी में तीर जिसके लिए निकला वो थे हजरत अब्दुल्ला,
जो कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद थे। लेकिन हजरत अब्दुल्लाह के ताल्लुक से यह था कि अब्दुल मुत्तलिब अपने इस सबसे छोटे बेटे से सबसे ज्यादा मोहब्बत करते थे, तो आपको यह गवारा नहीं हो पा रहा था कि मैं कैसे अपने इस बेटे को ज़बह करूं। तो लोगों ने मशवरा दिया कि एक काम करो, इसके बदले में आप फिदिया दो। वो फिदिया कैसे दो कि एक जानिब कुछ जानवर इकट्ठा करो और फिर कुरानदाजी करो, जानवर के लिए अगर कुरान निकल जाए तो उसे ज़बह कर देना, वरना जब तक आपके बेटे के लिए निकलता रहे तब तक ये समझ जाओ कि अल्लाह आपसे अभी तक राजी नहीं। चुनांचे 10 ऊंट इकट्ठा किए गए, उनके लिए निकाला गया तो फिर हजरत अब्दुल्ला की जानिब आया, फिर 10 बढ़ाए गए, फिर हजरत अब्दुल्ला के लिए निकला, फिर बढ़ाए गए, फिर हजरत अब्दुल्ला के लिए निकला। चुनांचे इस तरह 100 ऊंट उन्होंने कुर्बान कर दी। जब 100 ऊंट आए तो अब कुरा कहां गिरा, ऊंट की जानिब गिर गया। चुनांचे आपने 100 ऊंटों की कुर्बानी अपने बेटे की जान के बदले में। और इमाम हाकिम में मुस्तदरक के अंदर एक रिवायत नकल की, अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अना इब्नु ज़बीहैन, कि मैं दो ज़बीह का बेटा हूं। तो एक उनसे मुराद हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम थे और एक हजरत अब्दुल्ला थे आपके वालिद थे। तो ये वाकया इससे ताल्लुक रखता है, इसलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अना इब्नु ज़बीहैन, कि मैं दो ज़बीहों का बेटा हूं। ये जो वाकया पेश आया, इस वाकये को उलमा ने बयान किया कि ये वाकया यूं ही पेश नहीं आया था या कुरैश की करामत के लिए नहीं पेश आया था, बल्कि इसमें इशारा ये था कि इस कुरैशी खानदान में मक्का की सरजमीन पर एक ऐसी शख्सियत पैदा होने वाली है कि जो पूरी कायनात को रोशन करने वाली है, जो पूरी कायनात को रोशन करने वाली है। ये एक वाकया, इसको उलमा कहते हैं ये इरहास में शुमार हुआ। एक दूसरा वाकया बड़ा मशहूर है जो अब्रहा का वाकया है, आपने सुना होगा कि मुल्के शाम से जो वहां पर पहुंचा और उसने काबा को ढाने का इरादा किया था, अब्रहा, बाज रिवायतें में उब्रहा का लफ्ज भी आता है, तो उसने काबा ढाने का इरादा किया और उसके साथ अल्लाह तबारक व तआला ने जो हाल किया आप सब उससे वाकिफ हैं कि अल्लाह ने अबाबील के परिंदे भेजे। उलमा लिखते हैं कि वो परिंदे दो अपने पंजों में दाने लेकर आए और एक अपने चोच में, और उस दाने के ताल्लुक से उलमा लिखते हैं कि दाल से थोड़ा बड़ा और चने से थोड़ा छोटा हुआ करता था, लेकिन जब वो गिरता था तो उलमा लिखते हैं कि किसी के सर में अगर घुस जाए तो उसके साथ उसकी सवारी को फाड़ता हुआ जमीन में घुस जाया करता था। और ऐसा हाल किया कि कुरान में क्या आया, कास्फिम माकूल, ऐसे कि जैसे जरात जानवर चर जाएं और जरात खराब कर दें, ऐसी हालत उनकी कर दी। इस वाकये को भी उलमा ने कहा कि ये इरहास है। किस जानिब इरहास है कि अल्लाह ने काबे की हिफाजत फरमाई इस तौर पर, इस बात की तरफ इशारा था कि इस काबे में नमाज पढ़ने वाला एक अजीम शख्स पैदा होगा कि जो खातिमुल मुरसलीन सैयदुल अंबिया बन के निकलेगा। ये दूसरा वाकया। और तीसरा वाकया जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, और ये वाकया भी सही सनद के साथ साबित है, आप अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं अना दावतु अबी इब्राहिम, मैं अपने वालिद इब्राहिम की दुआ हूं, व बुशरा अखी ईसा, और मैं अपने भाई ईसा की बशारत हूं। और तीसरी चीज आपने फरमाई, आपने फरमाया व रुयल्लती रअतहा उम्मी हीन वलदतनी कअन्नहु खरज मिनहा नूरुन अदाअत लहा मिनहु कुसूर अश्शाम, आपने फरमाया कि मेरी वालदा ने ख्वाब देखा, वो ख्वाब क्या देखती हैं कि गोया के आपके जिसमें अतहर से एक नूर निकलता है, और वो नूर जब निकलता है तो शाम के महल्लात को रोशन कर देता है। और एक दूसरी रिवायत में आता है वा अवाअत मिनहु कुसूर बुसरा मिन अर्द शाम, के शाम की सरजमीन पर वाकई एक शहर बुसरा उसके महल्लात को रोशन कर देता है। यहां मैं आपकी तवज्जो चाहता हूं, इस वाकिये को जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान किया, असल में अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये वाकिया खुद एक मौजजा है। वो इस तौर पर कि इस वाकिये को बयान करके आपने मुस्तकबिल की खबर दे दी,
आपने ये बता दिया था कि मुस्तकबिल में सुनो एक वाकया पेश आने वाला है। जब मैंने तारीख की किताबें खंगाली तो मुझे पता चला कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया से रुखसत हो गए तो उस वक्त हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु के दौरे खिलाफत में हजरत खालिद बिन वलीद रजी अल्लाह तआला अन्हु ने मुल्क शाम के जिस सबसे पहले शहर को फतह किया था उसका नाम बुसरा था। उसका नाम क्या था? बुसरा था। और हदीस में क्या आया? कुसूर बुसरा मिन अर्द शाम, शाम में जो बुसरा मकामी एक जगह है उसमें जो महल्लात हैं उस महल्लात को रोशन होते हुए मेरी मां ने देखा। ये इस बात की तरफ इशारा था कि ये नूर निकलेगा और ये एक ऐसा नबी बन के आएगा कि अल्लाह तबारक व तआला जाहिरी तौर पर दुनिया का इसे बादशाह नहीं बनाएगा लेकिन जो इनके मानने वाले होंगे, इसके महबूब होंगे, पूरी दुनिया में उसकी हुकूमत कायम करेंगे। नतीजा क्या हुआ कि आपकी वफात के बाद 13 हिजरी में सबसे पहला जो मकाम फतह किया गया वो बुसरा के सरजमीन को फतह किया गया। आप नेट पर अगर आप नेट चलाते हैं तो आप खुद आज सर्च कर सकते हैं, आज भी बुसरा के अंदर वो महल्लात मौजूद हैं जो महल्लात आपकी वालदा ने दिया आज भी मौजूद है। इसीलिए मैं कहता हूं कि ये एक ऐसी दलील है कि जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबुवत की सदाकत पर दलील बनती है। क्यों? आप अकीदा अपना रखते हैं, एक दूसरे मजहब का आदमी अपना अकीदा रखता है, इस अकीदे को कोई इंसान इसका एतराफ कर सकता है, कोई नहीं कर सकता, लेकिन तारीख एक ऐसी चीज है कि हर इंसान को उसे मानना पड़ता है, हर इंसान को उसे मानना पड़ता है। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान के सरजमीन पर एक दौर में मुसलमानों की हुकूमत रही है, कोई इंसान इससे इनकार नहीं कर सकता। अगर कोई इंसान इससे इनकार करे तो उसको झूठा कहा जाएगा, जाहिल कहा जाएगा। अंदलुस की सरजमीन पर, स्पेन की सरजमीन पर मुसलमानों की एक जमाना तक जो है हुकूमत रही है, अगर कोई इंसान उससे इनकार करे तो वो भी जाहिल और झूठा कहलाएगा। अब तारीख उठा के देखें और तारीख में ये मिलता है, जो मुसलमान हो वो भी और जो गैर मुस्लिम हो वो भी, ये सब ये इतराफ करते हैं कि मुल्क शाम में मुसलमानों ने जब फतह की है तो सबसे पहले जिस मकाम को फतह किया है वो बुसरा को फतह किया है, और वही महल्लात जिसको आपकी वालदा ने देखे हैं उस पर इस्लाम का झंडा लहरा है। ये अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुस्तकबिल की खबर दी कि ऐ लोगों सुनो, आने वाले वक्त में मेरे चाहने वाले मेरे सहाबा मुल्क शाम को जब फतह करेंगे तो सबसे पहले जिस मकाम को फतह करेंगे वो वही मकाम को फतह करेंगे जो मेरी माँ ने देखा। अब देखिए ये वाज़े दलील है एक नबी के सच्चा होने पर, ये अकली दलील है, तारीखी दलील है, ये कोई एतकादी दलील की बात नहीं कर रहा, तारीख की रोशनी है बात सही। तो मेरे अजीज और दोस्तों ये तीन वाकयात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैदाइश से पहले और पैदाइश के दौरान में पेश आए। इब्न हिब्बान ने अपनी सही के अंदर एक रिवायत नकल की कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब दुनिया में तशरीफ लाए तो आम बच्चों की तरह नहीं आए, आप जब दुनिया में आते हैं तो आप अपने दोनों दस्ते मुबारक को जमीन पर रख लेते हैं और आसमान की तरफ। उलमा ने इसकी ताबीर यूं बयान की कि आपका हाथों से जमीन पर टेक लगाना इस बात की दलील थी कि नबी किसी का मोहताज नहीं, ये खुद मोतमिद, ये अपने आप पर एतमाद करेगा, ये दूसरों के आगे हाथ फैलाने वाला नहीं है बल्कि दूसरे इसके आगे हाथ फैलाएंगे, ये खुद एतमाद होगा और अपने लिए हर काम करेगा। नतीजा हमने क्या देखा कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह तबारक व तआला ने जिसको आखिर नबी आखिर जमा बनाकर भेजा, खातिमुल मुरसलीन बनाकर भेजा, उस नबी का मामला ये है कि बकरियां भी वो चरा रहा है, अपने कपड़ों को भी वो सिल रहा है, अपने नाले मुबारक को भी वो सिल रहा है। ये नबी, ये इस बात की दलील थी कि ये नबी अपने मामलात में खुद मोतमिद होगा। और आसमान की तरफ देखने की तरफ उलमा ने इसकी ताबीर इस तरह की कि अल्लाह का इस नबी के साथ सबसे ज्यादा और सबसे गहरा ताल्लुक, ये मामलात हमें सुनने चाहिए, इसी का नाम मिलाद, इसी का नाम मिलाद। मिलाद में कोई खुराफात नहीं होती, मकसद ये होता है कि अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तस्करा किया जाए, आपके पैदाइश का तस्करा किया जाए, आपसे पहले जो वाकयात पेश आए और आपकी नबुवत पर दलील बनने वाले वो वाकयात उसको बयान किया जाए, आपके पैदाइश के वाकयात बयान किए जाएं, उसके बाद के वाकयात बयान किए जाएं, आपके जिंदगी के अहवाल बयान किए जाएं, इसी का नाम मिलाद होता है।
और यही हम मुसलमान मनाते हैं। अल्लाह तबारक व तआला हम सबको मिलाद मनाने की तौफीक और रफीक अता फरमाए। जो बातें आपके सामने पेश की हैं उसमें अगर कोई लग्जिश और कोई गलती हुई हो अल्लाह तबारक व तआला। एक बात और कहना चाहता हूँ कि हमारे सोशल मीडियाज के जरिए सुन्नियों की आवाज को बहुत दूर तक जो पहुंचा रहे हैं वो करामत साउंड सिस्टम, जो इस पूरे जलसे की ऑडियो रिकॉर्डिंग कर रहे हैं। आप यूट्यूब पर करामत रिकॉर्डिंग सर्विस को सब्सक्राइब करें और इस पूरे प्रोग्राम को आप वहां से हासिल कर सकते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग कोई नहीं करेगा।